ताकि वो वोट ना करे तो मैं सारे मतदाताओं को एक रिक्वेस्ट करता हूं विनती करता हूं कि चाहे सुबह के पांच भी बज जाए लेकिन आज जब तक समय दिया हुआ है उसके पहले आप मतदान केंद्र में जाइए अगर सुबह कुछ भी असुविधा के कारण आप घर लौटे हो तो वापस जाइए और कल सुबह पांच भी बज जाए छ भी बज जाए कोई भी वहां से हिलेगा नहीं आपको वोट करने का अधिकार है और आप वोट देने के बिना वो जो केंद्र है वो बंद नहीं हो सकता आगा और आगा और सारे लोगों को मैं ये कहता हूं कि जहां जहां ये असुविधा है जहां पर जान कर देर लगाई जा रही है वहां का, का उस केंद्र का नाम और वहां अंदर जो इलेक्शन कमीशन के लोग बैठे हुए हैं उनका नाम हमें अगर बता दे तो हम अदालत में भी जाएंगे और साथ ही साथ आ, कल प्रेस में वो लिस्ट हम जाहिर करेंगे इस पूरे मामले में कहीं हाँ दिखाई दे दिखाई तो दे ही रही ना खुलेआम दिखाई, दिखाई दे रही है कि ऐसे सिलेक्टेड बस्तियां क्यों जैसे आपने अभी कहा कि वहां तो जोरदार वोट चल रहा, वोटिंग चल रहा है तो वोटर्स तो उतरे हुए हैं फिर आप मैसेज क्यों भेज रहे हैं एक बार दो बार तीन बार पांच बार पीने की पानी की सुविधा नहीं है धूप कितनी तेज धूप है तो भी अभी तो शाम होने आ गई है लेकिन सुबह से मैं देखते आ रहा हूँ कुछ सीनियर सिटीजन है उनको भी काफी तकलीफ हुई है तो ये अच्छी बात नहीं है और हम तो आप, इनको छोड़ने वाले नहीं है, जहां आपका है जा, जा दे, ऐसे अभी तो दिखाई दे रहा है और वहीं पर ज्यादा दिखाई दे रहा है मी आता साई साई लोकसभा मतदारसंघ त्याचबरोबर कल्याण डोंबिवली सगळीकडे विचारपूस करतोय पण विशेषतः मला मुंबईमध्ये हे प्रकार जास्त दिसत आहेत अगदी कल्याण मतदारसंघात सुद्धा काही ठिकाणी दिसतंय जिथे जि जिथून जिथून आम्हाला मत मतं मिळण्याची आघाडी मिळण्याची शक्यता आहे तिकडे मतदार खूप मोठ्या संख्येने उतरलेत मी दुपारपर्यंत सगळ्यांचे मला मेसेज येत होते जे राजकारणाशी संबंधित नाही की उद्धवजी आम्ही मतदान केलेलं आहे उद्धवजी आम्ही मतदान केलेलं आहे नंतर अचानक यायला लागले की आम्ही खूप वेळ थांबून शेवटी निराश होऊन परत गेलेलो आहोत आम्हाला एकदा दोनदा तीनदा आमची आयडेंटिटी विचारली गेली आतमध्ये खूप विलंब लावला जातोय तर हा विलंब हा काही योग्य नाहीये आणि नाही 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 असं नाही असे थांबू शकत नाही त्यांना बाहेरच नाही पडू देणार असं होत नाही जोपर्यंत मग रात्री दहा वाजले तरी ग्रामीण भागात वाजलेत पण मी तर म्हणतो

काफी सारे लोग जो निराश होकर लौट गए होंगे गुस्सा होकर लौट गए होंगे उनको मैं आवाहन कर रहा हूँ विनती कर रहा हूँ कि कृपा कर कर आप वापस लौटिए मतदान केंद्र पर जाइए जब तक आपको वोट दिया नहीं जाता तब तक वो केंद्र बंद हो नहीं सकता रात को भले दस बजे बारह बजे कल सुबह सात भी बजे लेकिन आखिरी जो मतदाता है जो छह बजे के पहले वहां अंदर जाएगा नहीं जा, जाएगा उसको मत देने के बिना वो केंद्र बंद नहीं हो सकता ठीक है चल हाँ जय मात